Okay, so today I'm going to ask you very small and easy questions. Okay, so what you have to do, you have to raise hand, okay, and I will call one by one. Firstly, settle down, class, beta. Everyone, 7C, I can see girls are standing. Why? Beta, settle down. It's already around 8:40. Please settle down. Everyone. And take out your notebook only and science book only. Okay, on your table, I only want to see notebook and book only, nothing else. Yes, do it fast. Yes, 7C. Still girl. Yes, beta. So firstly, tell me, respiration is done in your class or not? Respiration, chapter rest. Yes. It's done? Yes, ma'am. Okay, who can tell me the difference between breathing and respiration then? Just raise your hand. I want to know the difference between breathing. And breathing is the intake and exhalation of air, while respiration is the chemical reaction in cells. From 7B, I can see, but what's your name, beta? And seventh B, Janisha Bagga. Isha. That's good, beta. That's good. Now, who else wants to tell the difference between from every section? Because sabhi sections ne padha hai na? Aisa to nahi hai 7C or 7B padh ke aaye hain. 7D, 7A, 7E. You also done this chapter na? Aap sabne kiya hua hai. So yes, what's the difference between breathing? Acha sab, do one thing. Take a deep breath. Chalo, everyone. Seedhe baitho sare. Seedhe baitho, sit straight. Idhar udhar nahi dekhna. Sit straight. Yes. Sit straight, take a deep breath on my call. Everyone, take a deep breath. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. अब मुझे बताओ ये जो अभी हमने किया, it was breathing or respiration? It was breathing or respiration? What do you think? Breathing. Why it is breathing, not respiration? Why it is called breathing, not respiration? Yes. Yes, 7th B, first row, second last bench, girl. Wait, Ajo. Your hand is raised, come up. Because carbon dioxide is released. So that's why it is breathing? Yes. It is also respiration. It is also respiration. So what's the difference between respiration and breathing then, if we are saying both are same? Huh? Agar dono hi same hai, toh difference ho raha hi nahi. Question hi galat ho gaya ma'am ka toh. Isn't it? Breathing is Chalo, baitho. Good attempt. Good, beta. So, beta, sabhi ne ab apne chest pe haath rakho. Like this. Keep your hands like this. Sab. Everyone. 7th B, first bench boy, middle row, 7th B, middle row, first bench boys. बेटा मैं क्लास से बाहर निकाल दूंगी आपको, आपकी फोटो मैं प्रिंसिपल को दे दूंगी अभी स्क्रीनशॉट लेके. सो बी अटेंटिव, ठीक है? जब क्लास में पढ़ा रहे हैं, बी अटेंटिव. ओके, सो यस, पुट योर हैंड लाइक दिस. नाउ ब्रीथ. अब हैवी ब्रीथ करो, आंखें बंद करके. सबने आईज क्लोज कर ली. क्लोज योर आईज एंड नाउ फील. Okay, feel it. Take a deep breath on my call. Now release. Take in. Release. Yes. अब हाथ नीचे कर लो, आंखें खोल लो. कुछ बॉडी में मूवमेंट फील किया? Did you feel any movement? Yes or no? Say. मैम
फील हुआ? यस यस। सो क्या फील हुआ बेटा? हु कैन टेल मी क्या फील हुआ? सेवंथ डी फर्स्ट बेंच बॉय। चलो बेटा आपके पास माइक है ना, चलो बोलो। जब आपने ऐसे हाथ रखा और सांस ली, इनहेल और एक्सहेल किया, व्हाट यू फेल्ट? यस बेटा क्या फील हुआ? When we breathe in, the size of chest will increase, and when we breathe out, the size of chest decrease. ओके आपने फील किया, कुछ Yes. और फील किया? ऐसे ऊपर ऐसे आ रहा था बाहर की तरफ, आपकी जो चेस्ट है बाहर की तरफ, रिब्स बाहर की तरफ आ रहे थे, ऐसा कुछ फील किया? फील हुआ नहीं हुआ? जब आपने यहां पर हाथ रखा तो जब सांस अंदर को ले रहे हो तो फील हुआ कि कुछ खिंच रहा है, ऊपर को पुल हो रहा है, समथिंग इज गेटिंग पुल्ड। किस किस को हुआ? हैंड रेस करो पहले। कितनी बड़ी? ओके, जिन जिन को फील हुआ इसका मतलब उन्होंने प्रॉपरली किया, जिनने नहीं फील किया, जिसको फील नहीं हो रहा इसका मतलब उन्होंने ढंग से ब्रीदिंग नहीं की और फील नहीं किया, ध्यान नहीं दिया। सो आई कैन सी मेनी स्टूडेंट्स। चलो फिर से करो, चलो एवरीवन फिर से हाथ ऐसे रखो, आंखें अपनी बंद करो, क्लोज योर आईज, टेक अ डीप ब्रीथ ऑन माई कॉल, लेट्स स्टार्ट। टेक अ डीप ब्रीथ, नाउ एक्सहेल, बाहर निकालो, फिर से अंदर लो, फिर बाहर निकालो। चलो अब बताओ किस किस को फील हुआ वो पुल जो मैं पूछ रही हूँ कि बाहर को कुछ आ रहा है ऐसे, हैंड रेज करो। अब बस सेवंथ ही हो चुका है बेटा, छोड़ दो। अब ये बताओ कि फील हुआ कि रिप्स ऊपर को आ रहा है जब सांस ले रहे हैं? रट्टा नहीं लगाना, हमें क्रैम नहीं करना, ये हमारी बॉडी में हो रहा है, वी शुड अंडरस्टैंड इट। ठीक है कि हाँ ब्रीथ कर रहे हैं तो चेस्ट इन हो रही है, आउट हो रही है, वी कैन फील दैट, यू शुड फील दिस। अगर आपको भूख लग रही है, कोई आपको ये थोड़े ना बताएगा कि हाँ भूख लगने के लिए पहले डेफिनेशन ये रट्टा लगाओ। आपकी बॉडी खुद बताती है ना। सिमिलरली यू शुड नो व्हेन यू आर ब्रीदिंग व्हाट इज हैपनिंग इनसाइड योर बॉडी। फिजिकली यू कैन सेंस दैट, फिजिकली मतलब जो आपको चेंज हो रहा है वो आपको पता लगेगा। रेस्पिरेशन आई नो दैट यू कांट सेंस, ओके, बट ब्रीदिंग यू कैन फील इट सेल्फ कि व्हाट इज हैपनिंग इन और ड्यूरिंग ब्रीदिंग। ठीक है, सो जब हम ब्रीद कर रहे हैं, सो व्हाट इज हैपनिंग, चेस्ट को क्या हो रहा है ब्रीदिंग के टाइम? बताओ, कैन टेल? When we breathe, the ribs get outwards, and when we exhale, the ribs get inward, and the diaphragm get inwards. डायफ्रेगम कहाँ होता है बेटा? वेयर इज डायफ्रेगम? डायफ्राम डायफ्रेगम कहाँ होता है? यहाँ पर सब अपने हाथ रखो, यहाँ जैसे स्टमक जो आपके रिब्स है खत्म हो रही है यहाँ पर साइड में। अब यहाँ से आपका जो स्टमक है, अगर आप देखोगे यहाँ से ऐसे कुछ आ रहा है, ये देखो ये। सो हियर इज योर डायफ्रेगम इज प्रेजेंट, जो कि एक काइंड ऑफ यू कैन से इट्स अ रिंग लाइक स्ट्रक्चर, और यू कैन से एक लेयर है जो कि आपकी चेस्ट कैविटी और जो एब्डोमन है उसको सेपरेट। नहीं ठीक है, इज इट क्लियर? मुझे अब जब हमारी रेस्पिरेशन ब्रीदिंग होती है तो दो चीजों की वजह से ये मूवमेंट हो रही है और चेंजेस होते हैं। फर्स्ट इज रिप्स की मूवमेंट है ना, सेकेंड इज डायफ्रेगम। सो ड्यूरिंग ब्रीथ इन जब हम अंदर सांस ले रहे हैं तब क्या हो रहा है बेटा? हमने जब सांस ली, आप खुद फील करो, अब सांस लेते हो यहाँ पर हाथ रखो, सिर्फ सांस लेते हो ध्यान दो, कुछ बाहर आ रहा है यहाँ हाथ रखो, जोर से सांस लो, कुछ हो रहा है जब ऊपर सांस ले रहे हो? अंदर सांस लेने पे क्या हो रहा है? चेस्ट चेस्ट बाहर को आ रही है, यस। तो चेस्ट कैविटी जो आपकी एक्सपेंड हो रही है, रिब्स बाहर को मूव कर रहे हैं, यस। सो ये आप अपने आप लिख सकते हो, आपको रट्टा लगाने की जरूरत नहीं है। ठीक है कि ये चीज हो रही है, नो डोंट नीड टू क्रैम, यू अंडरस्टैंड दिस। अपना हाथ जब क्वेश्चन आए यहाँ पर हाथ रखो और फील करो क्या हो रहा है। अब जब वापिस हवा हम बाहर को निकाल रहे हैं तब क्या हो रहा है? वापिस जा रहा है, तो चेस्ट वापिस जो है अपनी पोजिशन पे जाती है, कॉन्ट्रैक्ट कर रही है। ठीक है,
So that is what you should understand about your body. When we are, learning or discussing or understanding about science, especially about ourselves, हमारी बॉडी के बारे में बात हो रही है, हमें खुद अपने आप में देखो, अपने अंदर ही हो रही है ना, हमारी बात कर रहे हैं रेस्पिरेशन, जानवरों की तो बात नहीं कर रहे। वी आर टॉकिंग अबाउट ह्यूमन सेवेंसी, व्हाई दिस इज सो मच मेस हियर इन द क्लास। सेवन सी गर्ल्स लास्ट बेंचेस, बेटा क्लास से बाहर निकल जाओ। मैम प्लीज चेक चेक दिस गर्ल्स। Why they are standing in between the class? बेटा आप खुद तो पढ़ नहीं रहे, साथ वालों को डिस्टर्ब और कर रहे हो। So that is what happened in respiration. Now, who can tell me how respiration is different from digestion? In respiration, what happens? बेटा respiration में क्या होता है? What happened in respiration? जो हमारा खाना है, basically जिसको हम कहते हैं ग्लूकोज, है ना? ऑक्सीजन जो हमने ब्रीथ किया, ऑक्सीजन उसके साथ रिएक्ट करके हमें क्या देता है? इट गिव्स अस एनर्जी। जो भी हमारे अंदर एनर्जी, सबने ब्रेकफास्ट किया है? हैंड रेस करो, यू ऑल हैड योर ब्रेकफास्ट, रेज योर हैंड। अच्छा, सबने ब्रेकफास्ट किया है, दैट्स गुड। तो इसका मतलब अभी आप सबके अंदर एनर्जी है, यस और नो? यस, यस एनर्जी है। कैसे आई एनर्जी? हाउ यू गेट दैट एनर्जी? यस, फ्रॉम डाइजेशन और बाय रेस्पिरेशन। हु कैन टेल मी हाउ यू गेट दिस एनर्जी? यस, सेवंथ ही लास्ट बेंच बॉयज, यस सेकंड लास्ट बेंच। आ जाओ बेटा आगे। फ्रॉम रेस्पिरेशन यू आर गेटिंग एनर्जी और फ्रॉम डाइजेशन? थ्रू डाइजेशन डाइजेशन रेस्पिरेशन रेस्पिरेशन, डाइजेशन हेल्प्स टू ब्रेक डाउन योर फूड इनटू सिंपलर मॉलिक्यूल्स और सिंपलर सब्सटेंस। ठीक है, डाइजेशन में बेटा क्या होता है? जो आपका खाना है वो टूटता है ताकि वो ब्लड में जाए और जहां रिक्वायर्ड है वहां तक वो खाना जा सके। अब वो जाके देगा क्या? खाना तो पहुंच गया, कुछ काम भी तो करेगा। क्या करेगा? उस खाने को एनर्जी में कन्वर्ट करना है। कौन करेगा? रेस्पिरेटरी सिस्टम, रेस्पिरेशन। सो जो खाना है, जो ब्लड में पहुंच गया है और जो ये ब्रीदिंग करके ऑक्सीजन आ गई है, जब ये रिएक्ट करेंगे, सो व्हाट वी आर गोइंग टू गेट? वी आर गोइंग टू गेट एनर्जी। ओके, व्हाट वी आर गोइंग टू गेट? वी आर गोइंग टू गेट एनर्जी प्लस वेस्ट कार्बन डाइऑक्साइड, और साथ में वाटर भी निकलता है। सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग, राइट ऑन बेटा? दिस इज, यू शुड नो कि ड्यूरिंग रेस्पिरेशन व्हाट वी गेट, व्हाट वी गेट इन रेस्पिरेशन। सो राइट डाउन दिस क्वेश्चन फर्स्ट। बेटा ये आपने चैप्टर कर लिया है, यू ऑलरेडी डिड इन योर क्लास। यू शुड नो दैट व्हाट इज रेस्पिरेशन, यू शुड अवेयर ऑफ दिस। थ्रू रेस्पिरेशन और इन रेस्पिरेशन यू गेट एनर्जी। ओके, रेस्पिरेशन गिव्स यू एनर्जी, डाइजेशन गिव्स यू न्यूट्रिएंट्स और एब्जॉर्बेबल न्यूट्रिएंट्स, दैट फर्दर बाय द प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन गिव्स अस एनर्जी। ठीक है, सो दिस इज हाउ रेस्पिरेशन एंड डाइजेशन आर डिफरेंट प्रोसेसेस। बोथ आर इंटरलिंक्ड ऑल्दो, बट बोथ आर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर। लिख लिया सबने?
तो हमें रेस्पिरेशन में ये सब मिलता है। अब किस किस ने अपने घर में बेकिंग होते देखा है, बेकिंग यानी केक बनाते देखा है, या भटूरा बनाते देखा है, या डोसा बनाते हुए देखा हुआ है? रेज योर हैंड। यस, काफी ने देखा है। सेवन सी का ध्यान कुछ और ही चल रहा है ना। सेवन सी इज नॉट फोकसिंग ऑन क्लास टुडे, है ना? सेवन सी, हाँ जी, आप में से किसी ने देखा कभी भटूरा बनता, या क्या कहते हैं डोसा बनता, केक बनते? किसी ने देखा सेवन सी क्लास? बाकी पूरी क्लासेस सेक्शंस में देखा है, सिर्फ सेवन सी नहीं देख रही है ना। सेवन सी, डू वन थिंग बेटा, कैमरा भी बंद कर दो। यू आर नॉट फोकसिंग ऑन क्लास। सेवन सी का जरा ध्यान नहीं आज। आपसे बेसिक आपका घर का ही क्वेश्चन पूछा है कि भटूरा, डोसा या केक बनते कभी किसी ने देखा है? आपको वो भी नहीं पता तो बेटा क्या पता होगा आपको? बाकी सब सेक्शंस आ जाओ, ठीक है? बेटा आप सबने देखा है। अब क्या होता है जब आपने अगर भटूरे का डो देखा होगा, जो आटा गूंदा होता है, कुछ देर में वो फूल जाता है। जो केक है उसका जो बैटर होता है, जो मिक्सचर होता है, कुछ देर बाद वो भी फूल जाता है, डबल हो जाता है। क्यों होता है ऐसा? कुछ डलता है उसमें, किसी ने देखा है? कुछ पाउडर सा कुछ डलता है, ईस्ट ईस्ट। अब ईस्ट क्या है? हु कैन टेल मी व्हाट हु व्हाट इज ईस्ट? ईस्ट क्या होता है बेटा? सभी ने बताया मुझे ईस्ट होता है। यस, यू ऑल आर राइट, इट्स ईस्ट। व्हाट इज ईस्ट? इज इट लिविंग? माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म सिंगल सेल्ड माइक्रो ये बहुत ही डीप में बता दिया, ठीक है? अभी हम थोड़ा सा ना ऊपर ऊपर से देखते हैं ताकि सभी समझ जाए, है ना? ईस्ट इज अ फंजाई, ठीक है, लिविंग ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म यू कैन से। अब ये जो होता है, सांस ये भी लेता है, रेस्पायर ये भी करता है। अब मगर इसको जरूरी नहीं ऑक्सीजन चाहिए। अब हमने तो अपने बारे में पढ़ा कि हम तो ऑक्सीजन लेते हैं हमें एनर्जी मिलती है, बट ईस्ट कैन रन विदाउट ऑक्सीजन। क्या कहते हैं उस प्रोसेस को? एनारोबिक रेस्पिरेशन। एनारोबिक रेस्पिरेशन। हमारी वाली को क्या कहेंगे फिर बेटा? एनारोबिक एरोबिक होगी, बिकॉज इट इज हैपनिंग इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। और जो वो दूसरी है, जो ईस्ट में है, इट इज इन द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, सो इट इज कॉल्ड एनारोबिक। रेस्पिरेशन नाउ ईस्ट कैन रिस्पायर इन बोथ वेज। ऐसा नहीं कि ऑक्सीजन के बिना ही रिस्पायर कर सकता है, इट कैन रिस्पायर इन बोथ वेज, एरोबिकली और एनारोबिकली, बोथ वेज। बट प्रेफरेबली, मतलब उसको जो पसंद है, दैट इज एनारोबिक। और हमें जो प्रोडक्ट्स मिलते हैं, जो हमें ईस्ट चाहिए, वो एनारोबिक कंडीशन में ही मिलते हैं, एरोबिक में नहीं मिलते, ठीक है? सबसे बड़ी बात तो आपने ये लिख दी है। अब एनारोबिक जो है, एनारोबिक रेस्पिरेशन जो है, उसमें हमें चीजें अलग मिलती है। हमें अपने में क्या मिला था? एनर्जी, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, एंड लॉट ऑफ एनर्जी। एरोबिक प्रोसेस में जहां आपने लिखा है बेटा, वहां पर एक स्टार करके लिखे, गेट लॉट ऑफ एनर्जी। इसमें हमें बहुत सारी एनर्जी मिलती है। जबकि एनारोबिक रेस्पिरेशन में जो है, देखो बेटा,
चीजें वही है, ग्लूकोज, ठीक है। अब क्योंकि ऑक्सीजन नहीं है यहाँ पर, हम ऑक्सीजन नहीं दे रहे, वी आर नॉट गिविंग हिम ऑक्सीजन, सो हियर प्रोडक्ट्स आर डिफरेंट। यहाँ हमें मिलता है अल्कोहल, ठीक है, अल्कोहल। प्लीज राइट डाउन दिस, सबने लिखना है, यू शुड नो दैट। अल्कोहल, कार्बन डाइऑक्साइड। CO2 बेटा H2O नहीं मिलता इसमें, वाटर रिलीज नहीं होता। इन एनारोबिक CO2, CO2 CO2 कार्बन डाइऑक्साइड एंड एनर्जी। अब यहाँ पर जो एनर्जी है, नो डाउट इट्स लेस, बहुत कम एनर्जी रिलीज होती है एज कंपेयर टू एरोबिक रेस्पिरेशन। जैसे हमने यहाँ पर स्टार करके क्या लिखा, लॉट्स ऑफ एनर्जी, वी गेट लॉट ऑफ एनर्जी, बट हियर स्मॉल अमाउंट ऑफ एनर्जी। ओके, सबने लिख लिया ये। अब एक एरोबिक और एनारोबिक, जो दो वाइट टर्म्स हैं उसके बीच में एनारोबिक रेस्पिरेशन हमारे अंदर भी होती है। नाउ यू मस्ट बी वंडरिंग कि हमारे अंदर एनारोबिक रेस्पिरेशन कैसे होती है। आप में से कौन जो है बहुत दौड़ सकता है, रनिंग में कौन एक्सपर्ट है, रेज योर हैंड, हु कैन रन फास्ट। यस, सेवेंथ बी में मिडल रो में थर्ड बेंच वाला बॉय जो है हैंड रेज करके नीचे कर लिया, क्या हो गया बेटा? अगर आप कर सकते हो अच्छी बात है ना, मैं भी रनिंग नहीं करवा रही, आई एम जस्ट आस्किंग यू। ओके, आप हो गए सेवेंथ ए में से भी मुझे दिख रहे हैं, लास्ट रो में से सेकंड बेंच गर्ल, देन थर्ड बेंच गर्ल, फोर्थ बेंच बॉय, यस, फर्स्ट बेंच गर्ल आल्सो, सेवेंथ ई में से भी, मिडल रो में से, यस, फर्स्ट सेकंड बेंच, लास्ट बेंच आल्सो, सेकंड लास्ट बेंच आल्सो, दैट्स गुड। सेवेंथ बी में से भी फर्स्ट बेंच के सभी रो उसके बच्चे, दैट्स गुड। अब बेटा कभी ऐसा हुआ है कि आप बहुत तेज दौड़ रहे हो और अचानक से आपके पैर में दर्द हो जाए, मसल्स में, और आपसे हिला ना जाए, ऐसे लगे दर्द हो गया, होते हैं? यस, मेरे तो होता है, आपके होते हैं? होता यस है ना? फिर कैसे ठीक होता है, कैसे ठीक होता है फिर वो? मसाज से एरोबिक रेस्पिरेशन हो गया पैर में, हम इतने बार तेज दौड़े, जो ऑक्सीजन थी वो पूरी की पूरी वहां तक नहीं पहुंच सकी, हमारे जो अंदर सेल्स हैं लेग्स के, उनको वो उतनी ऑक्सीजन नहीं मिल सकी, और सेल्स ने तो रिस्पायर करना है, उसको तो ग्लूकोस मिल रहा था, अब उसने तो उस ग्लूकोस को ब्रेक करना है। अब वो कैसे ब्रेक करेगा, जो ग्लूकोस है अब वो कार्बन डाइऑक्साइड, अब क्योंकि यहां पर ऑक्सीजन नहीं मिली हमारी लेग्स में, ठीक है, अब वो जो है क्या बनाएगा, हु कैन टेल मी? लैक्टिक एसिड एसिड, यस। यहाँ पर हमारा जो है लैक्टिक एसिड फॉर्म हो जाता है, क्या फॉर्म होता है, एसिड लैक्टिक एसिड फॉर्म हो जाता है, और ये लैक्टिक एसिड जो है हमें पेन करता है, इसकी वजह से हमें दर्द होती है, और इसको ठीक करने का जो वे है, एक तो मसाज है बेटा, यू कैन मसाज योर लेग, हॉट यस, हॉट वाटर बाथ। सो दिस, अब इन दोनों से क्या होता है, इन दोनों से ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है। कभी आप अपनी बॉडी को कोई गर्म सेक दोगे तो क्या होगा, योर ब्लड सर्कुलेशन गेट फास्टर, ठीक है। अगर ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होगा इसका मतलब क्या होगा, ब्लड जल्दी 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 जो है आपकी बॉडी में दौड़ रहा है, अगर ब्लड फास्ट दौड़ रहा है तो उसके अंदर ऑक्सीजन होती है, ऑक्सीजन भी जल्दी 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 जाएगी, और फिर वो जब जल्दी जल्दी जाएगी तो वो लैक्टिक एसिड को वापस कन्वर्ट कर देगी जो हमें चाहिए प्रोडक्ट, ठीक है। सो दैट्स व्हाई यू गेट रिड ऑफ लैक्टिक एसिड बाय ये हॉट वाटर ट्रीटमेंट, और यू कैन से बाय मसाजिंग, बिकॉज यू रेगुलर एक्सरसाइज रेगुलर एक्सरसाइज इज डिफरेंट, ओके, दैट इज फॉर योर हेल्थ, बट इन केस ऑफ लैक्टिक एसिड हाउ दिस इज हेल्पिंग यू, बिकॉज ऑफ
ब्लड सर्कुलेशन दैट इज गेटिंग फास्ट, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होगा, जो ब्लड में ऑक्सीजन है वो जल्दी जल्दी पहुंचेगा और लैक्टिक एसिड को ब्रेक कर देगा, ठीक है। तो ये रीजन है कि हम जो है जब हम हॉट वाटर ट्रीटमेंट या मसाज देते हैं, जहां पर हमें जो है दर्द हो रही है, जो हमें स्प्रेन हो रखा है लैक्टिक एसिड की वजह से, क्योंकि वहां पर अब ज्यादा ऑक्सीजन पहुंच रही है। गॉट दिस पॉइंट? यस एवरीवन, यस ये हमारे अंदर एनारोबिक रेस्पिरेशन नॉर्मली नहीं होती इन केस ऑफ विग्रस एक्सरसाइज, और अगर हमने बहुत दिनों बाद जो है रनिंग कर रहे हैं, ठीक है, देन ओनली इट हैपन्स, ठीक है। अदरवाइज वी ह्यूमंस एंड लिविंग ऑर्गेनिजम्स मोस्टली, यू नो, मोस्टली आई एम सेइंग अबाउट, यू नो, एक्सेप्शन फॉर द ईस्ट, वी रिस्पायर एरोबिकली, ठीक है, हमें ऑक्सीजन चाहिए। गॉट दिस पॉइंट? यस एवरीवन। सो आप बेटा थोड़ा सा इसका इंट्रो कर लिया है, आपने चैप्टर पढ़ा हुआ है, ठीक है। सो नेक्स्ट टाइम वी विल फोकस ऑन द एनिमल्स एंड प्लांट्स आल्सो, और इसके कुछ क्वेश्चंस लें, ठीक है। सो नाउ योर एक्टिविटी क्लास है, सो बाय स्टूडेंट्स, ओके, बाय मैम, बाय बाय मैम।